पेनी हेमी। मैं हूँ हेमंत और हमारा जो एक टॉपिक है वीडियो का, तो काफ़ी लोग को ये नहीं समझ में आ रहा है कि हमिंग साउंड और बजिंग साउंड में क्या फ़र्क होता है। तो हमिंग साउंड कैसे होता है, मान लो कोई भंवरे की होती है ना गुंजन, जैसे तो उसको बोलते हैं एक सिंपल सा हमिंग साउंड। और बजिंग साउंड कैसे होता है, तो मान लो आप कोई हाई वोल्टेज की बिजली की तार के नीचे से आप पास हो रहे हो, तो उसका तो बजिंग साउंड होता है, तो उसको बोलते हैं बजिंग साउंड। तो ये फर्क है कि आपके अंदर के किसी हमिंग साउंड का और आपके बियॉन्ड ट्रांसफॉर्म करंट्स के बजिंग साउंड का। मुझे अभी एक सवाल किया था किसी ने कि भाई आप ज़रा फर्क समझाओ, तो उन्हें एक ये वीडियो बनाया है छोटा सा आपकी समझ के लिए, तो आप समझ गए कि क्या फ़र्क है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। और सेकेंडली एक सिंपल सी बात है कि अगर आप कोई मेल हो, आप कोई फीमेल हो, तो आपका बियॉन्ड ट्रांसफॉर्मेशन किस में होगा, तो होगा टेनिनियन में। तो स्वाभाविक रूप से आपके अंदर टेनिनियन का ही साउंड आएगा, हमिंग साउंड आएगा, या फिर टेनिनियन कर्नस का ही आएगा ना, बजिंग साउंड आएगा। या फिर आप कोई मेल हो तो आप बियॉन्ड ट्रांसफॉर्म होंगे किस में होंगे, तो होंगे हेमिनियन में। तो स्वाभाविक रूप से आपके अंदर वही हेमिनियन का ही आएगा ना हमिंग साउंड, या फिर हेमिनियन कर्नस का बजिंग साउंड आएगा। तो ये एक जानकारी आप ध्यान में रखिए ताकि, लेकिन आप जब चैंटिंग करते हो साधना के लिए तो कैसे करते हो, टेनिनियन इज मेल या फिर हेमिनियन इज फीमेल इन ड्यू रेफरेंस। मतलब अगर आप मेल हो तो आपको चैंट करना है टेनिनियन, अगर आप फीमेल हो तो चैंट करना है कि हेमिनियन। ये बात ध्यान में रखें, इसमें कंफ्यूज मत होना। ये बहुत सिंपल सी बात है, लेकिन काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर हो सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। टेनिनियन।